अगर आपको भीगना पसंद नहीं है लेकिन बारिश से प्यार है तो आपको ये जगह बहुत पसंद आएगी। बादलों के ऊपर बसा हुआ एक जादुई गांव है जहां बारिश नीचे गिरती है, ऊपर नहीं। मिलिए मनाक से। ये यमन की राजधानी के पश्चिम में छुपा हुआ एक अनोखा गांव है। यहाँ आसमान साफ रहता है जबकि नीचे की दुनिया भीगती रहती है। सोचो, आप उठ रहे हो और चारों तरफ बादलों का समुंदर है। सूरज आसमान को सुनहरे और गुलाबी रंगों से रंग रहा है, बिल्कुल स्वर्ग जैसा। ये गांव किसी चमत्कार से कम नहीं है, ये कुदरत के करिश्मे का सबूत है। तो अगली बार जब आप बारिश के बारे में सोचें तो याद रखना, एक ऐसी जगह भी है जहां बारिश आपके पैरों के नीचे गिरती है। मनाक, बादलों के ऊपर बसा गांव। क्या कमाल की जगह है ना।